देश में लोकसभा चुनाव का चार चरण पूर्ण हो चुके हैं और पंचम चरण का चुनाव तीस मई को होना है देश में महागठबंधन की सरकार पूर्ण रूप से बहुमत में आने वाली है और जो फीडबैक नतीजे चार फेज के इलेक्शन के जो हम सब आ रहे हैं उससे स्पष्ट होता है कि देश में हम सरकार बनाने जा रहे हैं आदरण्य राहुल जी सोनिया जी खरगे जी और अन्य दलों के प्रमुख नेताओं के साथ में एक मजबूत गठबंधन कांग्रेस पार्टी तैयार किया है उसके माध्यम से एक मजबूत सरकार दो में देश में हम बनाए आप सबको वरित है कि आदरण्य राहुल जी सोनिया जी और खरगे जी और तमाम कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं ने एक मजबूत मैनिफेस्टो तैयार किया है और ये मैनिफेस्टो देश के हर वर्ग के लिए हर व्यक्ति के लिए सम्मान उसको मजबूत करने के लिए उसको ध्यान में रखकर ये मैनिफेस्टो हमारी सरकार ने बनाया है मुझे याद है कि आपको मिला होगा ख्याल से लगभग सभी पत्रकार साथियाँ प्रेस मीडिया में लगातार काफी दिनों से ये चर्चा हो रही है आज मुझे विशेष रूप से आपके बीच में आने का अवसर मिला मैं अदानी हमारे विधायक जी का और सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ मैनिफेस्टो की जो विशेष बिंदु है इसमें हमने कहा है कि हम हर वर्ग को न्याय देंगे और उस कांग्रेस के गारंटी कार्ड जो आपके सामने समक्ष मैं दिखा रहा हूं, वो हो सकता भी समक्षा भी होगा निश्चित रूप से पहुंचा होगा कांग्रेस की गारंटी देश के हर वर्ग के लिए हर समाज के लिए हर व्यक्ति के लिए विशेष रूप से कांग्रेस पार्टी ने बनाई है आदरणीय राहुल गांधी जी ने देश की मैं कह सकता हूं कि विश्व की सबसे बड़ी पद यात्रा करके कन्याकुमारी से लगाकर कश्मीर तक पैदल चढ़कर देश में एक भाईचारा एक मोहब्बत एक मजबूत गठबंधन कर तैयार करने की कोशिश की और आपने देखा होगा कि जो यात्रा जो भारत से भी गुजरी थी जो तो मध्यप्रदेश से भी गुजरी थी एक ऐतिहासिक आदरणीय राहुल जी की भारत जोड़ो यात्रा हुई और लगभग चार हजार किलोमीटर की यात्रा हुई दूसरे फेज में उन्होंने तो कुल मिलाकर राहुल जी ने कांग्रेस पार्टी ने एक बार फिर से इस देश में भाईचारा एकता मोहब्बत को वापस मजबूत करने के लिए इस काम को किया है साथियों कांग्रेस पार्टी ने यह स्पष्ट किया है आज देश का बेरोजगार नौ नौजवान बेरोजगार घूम रहा है मुझे याद है आप सबको तो भी याद होगा कि 2013 में जब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बने उन्होंने देश के युवाओं को कहा था और वादा किया था कि हर साल दो करोड़ युवाओं को रोजगार मिलेगा। लेकिन आज 10 साल की सरकार के बाद स्थिति यह है कि गांव का बेरोजगार नौजवान चाहे वो आपका धूले का हो चाहे हमारे निवाड़ांचल का हो बेरोजगार नौजवान नौकरी की तलाश में अपना घर छोड़कर अन्य राज्यों में जाकर नौकरी करने की कोशिश कर रहा है दो करोड़ रोजगार देने वाली भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने एक भी ऐसी कोई योजना नहीं बनाई ऐसा कोई कार्यक्रम नहीं हाथ में लिया जिससे देश के बेरोजगार दे नौजवानों को रोजगार मिल सके कौन क्या है कि हम देश के युवाओं को न्याय देंगे और एक कानून बनाएंगे और जो युवा न्याय का जो कानून है उसमें हमने स्पष्ट किया है कि 25 वर्ष से कम के जो युवा है जो डिप्लोमा धारक है जो स्थानक तक पढ़ाई की है उसको ट्रेनिंग के तहत एक साल में एक लाख रुपया सैलरी सरकार हमारी देगी उसको ट्रेन करेंगे उसको एक साल के लिए भत्ता देंगे कांग्रेस पार्टी देगी और फिर उसको नौकरी मिले ये मजबूत काम कांग्रेस पार्टी सरकार की के सरकार में लगभग तीस लाख सरकारी पद आज भी खाली है जो पिछले दस सालों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार द्वारा नहीं भरे गए और यही स्थिति प्रदेश की सरकारों की भी है और मैं मध्य प्रदेश की बात करूंगा मध्यप्रदेश में भी आज लगभग चार लाख सरकारी पद खाली हुए जो सरकार नाही भरली आहे हमारे देश में प्रदेश में बेरोजगारी लगात बसली जाईल येत्या वीस तारखेला होत असलेल्या लोकसभेच्या मतदानाच्या निमित्ताने काँग्रेस पक्षाच्या आणि विजय आघाडीच्या अधिकृत उमेदवार डॉक्टर शोभाते बच्चाव यांच्या प्रचाराचं एकंदर घोडजोड आपण सर्वांनी बघितली तर धुळे लोकसभेमध्ये इंडिया आघाडीने प्रचारामध्ये फार मोठ्या प्रमाणामध्ये आघाडी घेतलेली आहे प्रत्येक तालुक्यामध्ये आणि शहरांमध्ये म्हणजे धुळे असेल किंवा मालेगाव असेल प्रत्येक ठिकाणी शोभाताईंचा मतदारांकडून पतीचा आधार फार मोठ्या प्रमाणामध्ये वाढताना आम्हाला दिसतोय एकंदर प्रत्येक मतदारापर्यंत आमचा उमेदवार आमचे कार्यकर्ते हा पोचण्याचा प्रयत्न करत आहेत आणि त्याचा परिणाम असा होतो आहे की मतदार हा फार मोठा प्रतिसाद हा आमच्या उमेदवाराला देतो आहे एकंदर मतदारांना गेल्या दहा वर्षामध्ये आलेली भारतीय जनता पार्टीकडून निराशा आणि आमचे नेते सन्मान्य राहुलजी गांधी यांनी जाहीर केलेल्या गॅरंटीज ह्या पार्श्वभूमीवरती सर्वसामान्य मतदाराला आता काँग्रेस पक्षाला आणि इंडिया आघाडीला मतदान करण्याकरता त्या ठिकाणी मनामध्ये पक्का निश्चय करण्याचा मतदारांनी नि, त्या ठिकाणी निर्णय केलेला आहे आणि त्यामुळे मला या ठिकाणी आता खात्री वाटते की आमचा उमेदवार हा फार मोठ्या फरकाने त्या ठिकाणी नि, लोकसभेवरती जाणार आहे आमच्या अनेक सभा त्या ठिकाणी झाल्या परवाची खारगे साहेबांची सभा आपण बघितली साहेबांची शिंदखेड्याला झालेली सभा ही मला असं वाटतं फार मोठी सभा होती आणि त्यामुळे एकंदर पंचावन्न मिनिटांच्या भाषणामध्ये आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष सन्मान्य खरगे साहेबांनी संपूर्ण काँग्रेस पक्षाची आणि इंडिया आघाडीची भूमिका त्या ठिकाणी फार चांगल्या प्रकारे विश्र केली त्याच्या आदल्या दिवशी नंदुरबारला प्रियंकाजी गांधी आल्या होत्या आणि प्रियंकाजींच्या रॅलीला जो फार मोठा प्रतिसाद त्या ठिकाणी मतदानाने दिला त्यावरूनसुद्धा आपल्या लक्षामध्ये आलं असेल की काँग्रेसचे जे पूर्वीचे दिवस होते ते पुन्हा एकदा या देशामध्ये ते वातावरण निर्माण व्हायला सुरुवात झाली किंवा मौला ते वातावरण निर्माण झालेलं आहे आणि म्हणून अशा पार्श्वभूमीवरती पार आम्हाला फार मोठ्या मतांनी आमचा उमेदवार निवडून येणार याबद्दल आमच्या मनामध्ये आता कोणत्याही प्रकारची शंका राहिलेली नाही आज आमचे निरीक्षक आणि स्टार प्रचारक मध्य प्रदेशचे माजी खासदार माजी केंद्रीय मंत्री प्रदेश काँग्रेसचे माजी अध्यक्ष सन्मान्य श्री अरुणजी साहेब आज यांनी केली धुळ्यामध्ये आपल्या सर्वांना भेटण्याकरता आणि आपल्या सर्वांशी चर्चा हेतुरूच करण्याकरता या उपस्थित झाले